लाउड स्नोरिंग या जोर से खर्राटे आना, उसके कारण स्लीप एपनिया होना, मीन्स सांस का बहुत देर तक रुके रहना, जिसके कारण मुंह सूखने लगता है और डिस्कम्फर्ट भी होना। ये सब सिम्टम्स आपको नींद में पता नहीं चलते हैं, बट इसके कारण आगे चल के काफी कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं, जैसे कार्डियक कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं, रेस्पिरेटरी कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं, नर्वस कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं और भी कई कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। इस प्रॉब्लम को होम्योपैथी से बहुत ही इफेक्टिवली ठीक किया जा सकता है। इसके लिए आपने लेना है ओपियम 200। इसके 2 ड्रॉप्स कम डोज में आपने रात में सोने से पहले एक बार बस लेना है। कुछ दिनों तक लगातार अगर आप इस मेडिसिन को लेते हैं तो आपको इन सभी सिम्टम्स से रिलीफ मिलने लगेगा।